तो दोस्तों जैसे कि ये आवाज आप सुन सकते हो, जिस तरीके से जैसे कोई आवाज आ रही है, जैसे चिड़िया बैठी है, तो ये आवाज किस चीज की है, तो इंशाल्लाह मैं आपको इस मुकम्मल तफसील समझाऊंगा और आवाज खत्म करने का मुकम्मल तरीका बताऊंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइबर करना, लाइक करना, वीडियो शेयर लाजमी करना, कमेंट में इज़हार करना, तो इंशाल्लाह मुकम्मल तरीका बताऊंगा आपको मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, जिस शहर में रहें अल्लाह पाक आपको खैर और आफियत से रखे। तो भाई एक नई वीडियो के साथ तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। देखें आज हमारा टॉपिक है CD70 चाइना का बाइक 78cc के ऊपर, पिछले शाक अफजल के ऊपर। जैसे कि हमारे पास एक गाड़ी आई है, पिछले हिस्से से चू चू आवाज़ आ रही है। तो कस्टमर ने बताया, मैं किसी मिस्त्री के पास गया था, तो उसने कहा भाई किसी जंप वाले के पास चले जाओ। तो जंप वाले के पास चले गए थे, वो लोग बता रहे जैसे हम जंप वाले के पास गए तो वो जंप बनाने के 800 रुपये ले रहा है। तो बेसिकली हालांकि हमने आज जब गाड़ी चेक की है तो बेसिकली जंप के अंदर आवाज़ नहीं है, और आप लोगों को भी ऐसे ही महसूस होगा जैसे कि जंप आवाज़ कर रहे हैं। अब वो बेसिकली आवाज़ जंपों की नहीं है। आप जंप वाले के पास चले जाते तो वो 800 रुपये जंप वाला ले भी लेता, तो एक दो चीज़ों को और फॉलो करके वो चीज़ आवाज़ ख़त्म तो कर देता। तो बहरहाल उस गरीब के 800 रुपये जो है वो ज़ाया हो जाते। तो इंशाल्लाह वो ज़ाया, हम उस गरीब के 800 रुपये भी ज़ाया नहीं करने होने देंगे। तो इंशाल्लाह हम आवाज़ भी ख़त्म करेंगे, और किस चीज़ की आवाज़ है इंशाल्लाह आपको इसी तो वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल तफसील दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइबर कर देना, लाइक करना, वीडियो शेयर लाजमी किया करो। अपना कमेंट के अंदर आपने इज़हार ज़रूर करना है ये आवाज़ हमने ख़त्म की और हमने कैसी वीडियो बनाई, आप तक ये पहुँचाई, आपको कैसी लगी, तो ये आपने ज़रूर बताना। तो चलते हैं अपने काम की टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों जैसे कि आपको मैंने शुरू के लिंक में आपने देखा, या शुरू के वीडियो के अंदर जैसे मैंने आपको बताया, तो काम की तरफ आप आ गए हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो ये आप आवाज़ सुन सकते हैं, ये देखें आवाज़ आप सुन सकते हैं। तो ये आवाज़ कितनी, ये देखें। तो इंशाल्लाह ये आवाज़ हम आपको बगैर जंप खोले इंशाल्लाह ताला आवाज़ ख़त्म करने का तरीका बता रहे हैं। तो आप वीडियो पे हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइबर कर देना, लाइक करना, वीडियो शेयर लाजमी करना और कमेंट में इज़हार करना, और आपने मुझे बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो इंशाल्लाह मैं मुकम्मल तरीके का आपको बता रहा हूँ आवाज़ ख़त्म करने का। तो जैसे हमने सबसे पहले खोलना है सलेंसर को, सलेंसर का सेंटर वाला एक्सल हमने खोलना है। और यकीन मानो ये गाड़ी किसी मैकेनिक के पास गई, मैकेनिक ने उसे यही बताया, तो भाई ये जंप के अंदर आवाज़ है, जाके जंप वाले को दिखाओ। तो जंप वाले को जब दिखाने गया इसका ओनर, तो उस जंप वाले ने ये कहा, तो भाई 800 रुपये खर्चा आएगा, ये आवाज़ आपकी ख़त्म हो जाएगी। और यकीन माने जब मेरे पास आया, मैंने गाड़ी को चेक किया, कोई जंपों के अंदर आवाज़ नहीं है, सिर्फ हमारा एक 10-20 रुपए के अंदर मसला हल हो सकता है। तो इंशाल्लाह मैं आपको मसला हल करके दिखाऊंगा। आपने वीडियो एंड तक देखनी है। सबसे पहले हमने सलेंसर खोलना है, सलेंसर के बाद जो तरीकेकार है वो आपको मैं जरूर बताऊंगा। सर तो खोल लिया है। हालांकि ये आवाज़ जो होती है बेसिकली मतलब जैसे आप लोगों के लिए किसी साधारण बंदे के लिए जो ये आवाज़ होती है वो ऐसा ही आवाज़ होती है, यही समझता है। तो ये आवाज़ जो है जैसे कि जंपों के अंदर आवाज़ है, और ये क्या आवाज़ मैकेनिक ये कह दे में, तो ये भाई जंप के अंदर आवाज़ है तुम्हारी गाड़ी के, जाके ये जंप सही करवाओ, तो बहुत बड़ी बात है, अफसोस की बात है, बड़ा दुख होता है। तो मेरे भाई एक आदत हमने यहाँ से निकाल ली है, एक मोटी सी वाशल। देखें जंप के अंदर, पिछले जंपों के अंदर कोई मोटी सी वाशल लगी हुई है, तो एक आदत आपने मोटी सी वाशल है, ये जैसे मोटी सी वाशल है ना, ये आपने निकालनी है जंप के अंदर। तो ये वाशल आपने यहाँ पे लगा देनी है। तो कोई इससे वाशलों से जंप के अंदर कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि देखे मैं लाइव जैसे कि वाशल निकाल ली है वैसे ही वाशल दोबारा लगा रहा हूँ। जैसे आप ये नहीं समझे तो भाई पिछले जंप भी इसने खोले थे, तो ये सिर्फ मैंने नट खोला वाशल निकालने के लिए। तो इंशाल्लाह ये वाशल के जरिए मैं आपको दिखाऊंगा, तो यही गाड़ी बिल्कुल जो है ना क्लियर हो चुकी होगी आवाज़। आप देख सकते हैं वो इतनी बड़ी वाशल थी, जो इतनी जो है वाशल बड़ी थी, वो झूले को यहाँ से आप देख सकते हैं काट रही थी। और उसके बाद आप ये सलेंसर की पट्टी को भी देखें, यहाँ से भी ये पट्टी कट रही थी। तो ये वाशल जो हमने निकाली जंप के अंदर से, ये वाशल है इसके फिक्स, बिल्कुल झूले के ऊपर फिक्स आ चुकी है। तो अभी वाशल के साथ साथ हमने एक चीज और करनी है, ये देखें। तो ये हमने ग्रीस भर देनी है यहाँ पे। उसके बाद जो है हमने वाशल इस पे रखनी है, ग्रीस भरने के बाद इंशाल्लाह ताला बिल्कुल जो है ये आवाज़ आपको मैं दिखाऊंगा, बिल्कुल इंशाल्लाह आवाज़ खत्म हो जाएगी। कहाँ आप खुद सोचें 800 रुपये और कहाँ ये 10 रुपये। खैर हमने 10 रुपये भी खर्च नहीं किए, वैसे क्या खर्चा है, यही 10 रुपये का खर्चा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस हमने 10 रुपये के खर्चे के अंदर इसको आवाज़ को बिल्कुल
गारंटी के साथ आवाज खत्म करेंगे इसका। ठीक है मेरे दोस्त। तो अब हमने वापस ही इसका ये नट लगा देना है इस तरीके से, जैसे कि हमने खोला था वैसे नट लगाना है। ठीक है दोस्तों, बगैर जंप खोले हुए हमने आपको दिखा देता हूँ आवाज खत्म होने का तरीका। कोई जंप खोलने की हमें जरूरत नहीं है, किसी मैकेनिक के पास जाने की जरूरत नहीं है। ये वीडियो आप मुकम्मल देखेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको जंप का आवाज खत्म करने का मुकम्मल तरीका आ जाएगा। किसी मैकेनिक के पास आपको जाने की जरूरत नहीं है। पर ये ठीक है, तो ये हमने आगे से नट है बिल्कुल ओके टाइट कर दिए। तो अब पीछे चलेंगे इंशाल्लाह, पीछे के नट चेक करेंगे टाइट करके, इंशाल्लाह मैं आवाज चेक करवाऊंगा आपको। इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक की मेहरबानी से हमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बगैर हमने आवाज खत्म करने का मुकम्मल तरीका इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। तरीका इकरार भी दिखाया, आपको बताया भी, और किस तरीके से किया जाता है वो भी हमने आपको बताया। तो किसी मैकेनिक के पास जाने की आपको जरूरत नहीं है, किसी के पास आपको जाने की जरूरत नहीं है। एक अदद वाशर लगाएं सलेंसर के पीछे, आप अपनी गाड़ी का मसला सोल्व करें इंशाल्लाह ताला। अभी हमने देखें मुकम्मल स्टैंड से नीचे हमने गाड़ी उतार ली है। आप देख सकते हैं एक माइक हमने वहीं पे लगाई है जहाँ पहले लगी थी, एक माइक मुझे लगी हुई है। तो आवाज आप सुन सकते हैं इसकी अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें बिल्कुल आवाज जो है इसकी बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। नीचे से कैमरा मैन आपको माइक लगा हुआ भी दिखाएगा, और यहाँ से भी माइक लगी हुई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल आवाज खत्म हो चुकी है। तो आपको कैसी लगी ये हमारी वीडियो, आपने कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे जरूर बताना है। और आपने चैनल पे नए हैं सब्सक्राइबर करना है, लाइक करना है, वीडियो शेयर लाजमी करना है, कमेंट में जरूर इज़हार करना। जज़ाकल्लाह, अल्लाह पाक जज़ाए खैर।